मस्जिद मध्ये यांनी हे आयुक्त कार्यालय उघडायचं त्यांनी आज प्रोग्राम केलेला आहे तो खरंच चुकीचा आहे मस्जिद मध्ये हे खरं स्थळ आहे तिथे काही आयुक्तालय ऑफिस वगैरे त्याची गरज नाही तुम्ही दुसरीकडे कुठेतरी ते आयुक्तालय उघडू शकता आणि प्रचंड अशी वेगवेगळ्या ठिकाणी जागा पुष्कळ मुबलक आहे पण तिथे न करता काय यांचं कारण आहे की ते मस्जिद मध्ये ते आयुक्तालय उघडतायत ही चुकीची मागणी सरकारच्या मंत्र्यांनी केलेली आहे म्हणून त्याचा आम्ही तीव्र शब्दात आम्ही त्याचा विरोध करण्यासाठी आज सगळेजण इथे एकत्र झालेलो आम्ही माननीय देवेंद्र फडणवीस साहेबांना आम्ही विनंती करणार आहोत की हे मस्जिद मध्ये जे कार्यालय आयुक्तालय उघडतायत ते न उघडता दुसऱ्या ठिकाणी त्यांनी अशा हो। प्रकारची विनंती आम्ही करणार अनेकांचे विरोध आहे की हज हाऊस मध्ये कार्यालय नकोच अल्पसंख्याक तर कलेक्टर ऑफिस मध्ये भरपूर जागा आहे तिथे पण द्यावा बिलकुल बरोबर आहे आताच आमच्या चर्चेमध्ये केलंय की आयुक्तालय कार्यालयामध्ये पण जागा उपलब्ध होऊ शकते आणि आता आमच्या काही पदाधिकाऱ्यांच्या माध्यमातून आम्हाला कळले की जवळपास दोन एकर जागा ही लेबर कॉलनीच्या तिथे या आयुक्तालयासाठी केलेली आहे त्याच्यासाठी फंड पण रिझर्व्ह केलेला आहे मग आमच्या अल्पसंख्याक मंत्र्यांचं एवढा आग्रह मस्जिद मध्ये कार्यालय उघडायचं काय आहे याचा आम्हाला प्रश्न पडलेला आहे म्हणून आम्हाला हे कुठेतरी दुसऱ्या ठिकाणी जिथे चांगलं व्यवस्थित ठिकाणी तिथे बासष्ट लोकांची

भारतीय जनता पार्टी के शहर जिला अध्यक्ष श्री जी बोराड़कर के पास एक निवेदन दिया जिसमें हमारे मित्र मंत्री अब्दुल सत्तार साहब जहाँ हज हाउस जो कि भारतीय जनता पार्टी के जैदो से मेहनत से आज औरंगाबाद में स्थायी हुआ उसमें जो हज हाउस के हज के समय जो जगह कम पड़ती वो जगह के वो जगह का इस्तेमाल हमारे मंत्री ने वहाँ पे आयुक्तालय बनाने का फैसला करने का निर्णय लिया उसके खिलाफ वहाँ मस्जिद में जगह कम पड़ रही है हज के टाइम नमाजी को जगह कम पड़ती और फिर अगर ये ऑफिस बढ़ जाएंगे तो वहाँ जगह कम पड़ेगी वो मस्जिद को ना डिस्टर्ब करते हुए हम उनसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि भाई वो अपना आयुक्तालय दूसरी जगह कहीं तो मिले और हज हाउस को हज के लिए ही इस्तेमाल करें सरकार ने वहां पे इससे पहले वर्क बोर्ड भी लेके आया है फिर उसके बाद एक और ऑफिस आ जाएगा तो हज वा आने वाले को बहुत तकलीफें होगी और हमारी पार्टी ने इसका निर्णय नहीं लिया ये निर्णय आज हमारे मित्र मंत्री अब्दुल सत्तार साहब ले रहे कि में जगह है इसलिए हमने ये निवेदन हमारे पार्टी के अध्यक्ष को दिया ताकि वो आगे हमारे मंत्रियों से बोलकर इसको आगे बढ़ाए और मस्जिद को सेव करे सर आपने अल्पसंख्यक मंत्री से रहा किया था इसके बारे में हमने मंत्री को फोन लगाया लेकिन वो फोन नहीं उठा रहे उनको निवेदन निवेदन हम देने वाले कर उनको भी निवेदन दे देंगे और हम अगर नहीं माने तो हम उनका घेराव करेंगे हमारे पूरे पार्टी पूरे कार्यकर्ता मिलकर हम उनका प्रोटेस्ट करना शुरू करेंगे या हम अभी पत्र से बात कर रहे हैं नहीं तो हम रोड पे तो उतरेंगे सरकारी ऑफिस में आप किसको निवेदन देंगे हम कलेक्टर साहब को निवेदन दे रहे कमिश्नर साहब को निवेदन दे रहे हमारे मंत्रियों तक निवेदन हम पहुँचाने के लिए हम सर से रिक्वेस्ट करने के लिए भी आज ये निवेदन लेकर आए सर के पास मेरा नाम सलीम चिश्ती माइनॉरिटी मोर्चा प्रेसिडेंट हम नबी पटेल भारतीय जनता पार्टी अल्पसंख्यक जिला अध्यक्ष हमें मालूम हुआ कि हमारे गवर्नमेंट ने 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 शासन शासन महाराष्ट्र आयुक्त कार्यालय मंजूर किया हमें बहुत खुशी हुई लेकिन दूसरी ये बात मालूम हुई कि हाज हाउस के अंदर जो मस्जिद है वो मस्जिद के अंदर टेम्पररी आयुक्त कार्यालय चालू करने का डिसाइड हुआ अभी हमारे गवर्नमेंट ने अल्पसंख्यक का आयुक्त तो कार्यालय के लिए शहर में दो एकड़ जगह अलॉटमेंट किया इसकी भी हमें खुशी है लेकिन हाज हाउस के लिए जो प्रे, प्रार्थना की जो जगह मस्जिद जो है इसके अंदर यह होना हमारे लिए अच्छी बात नहीं है हमारे समाज के लिए भी अच्छी बात नहीं है क्योंकि जुमे के दिन जुमे के दिन जो मस्जिद है पूरी जगह नहीं आती पूरी के पूरी जगह फुल हो जाती है और जब हाज का पीरियड रहता है उस पीरियड में पे, पे बहुत सारे नमाजी आ जाते हैं और नमाज की यहाँ जगह नहीं आती और मस्जिद के अंदर एक ऑफिस चालू होना ये हम सब के लिए सब मुस्लिम भाइयों के लिए थोड़ा दुख की बात है हम आदरणीय शासन से सन्माननीय अल्पसंख्यक मंत्री से हमारे मुख्यमंत्री से हमारे सन्माननीय उप मुख्यमंत्री से हमारी विनती है क्या हज हाउस के अंदर जो मस्जिद है यहाँ पे वो कार्यालय नहीं शुरू करते है हज हाउस के अंदर जो और जगह है हमारे मालूम के हिसाब से वहाँ पे 16 कमरे हैं, तो और जो 40 चालीस कमरे हैं, तो 40 कमरे के अंदर वो उसके तीन चार फ्लोर भी है ये और कहीं उसको स्थानांतर कर सकते और हमारे तमाम बिरादर इस्लाम को सभी मुस्लिम भाइयों को तो इसके खुशी की हमारे शहराध्यक्ष माननीय श्री श्री जी बोराडकर साहब और हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री और अल्पसंख्यक मंत्री इन्होंने सभी मुस्लिम भाइयों के खुशखबरी देना कि वहाँ मस्जिद के अंदर ये आयुक्त कार्यालय नहीं बनते हैं। वो दूसरी जगह हम उसको शिफ्ट कर रहे हैं ऐसा अर्जेंटली मैसेज गवर्नमेंट ने जिला अधिकारी ने और सेक्रेटरी साहब ने तमाम मुस्लिम भाइयों को देना ऐसे हम उनसे गुजारिश करते हैं